अगर आपका बच्चा भी ऐसे दिन में आता है जैसे ये आप रहा, गर्मी ज़्यादा लग रही है दिन में और रात में ज़्यादा ठंडी होती है, तो आप ध्यान रखें, बच्चा आवाज़ पकड़ेगा और किडनी में इन्फेक्शन भी होगा। आपको इस टाइम पे क्या करना है, जैसे ही बच्चा हल्का साउंड पकड़ेगा, मौसम ख़राब है भाई, तो साथ में ही इकोलाई भी पकड़ेगा। लंग्स में जो एयर प्लग है वहाँ पे लस्सी टाइप में इकोलाई बननी शुरू हो जाएगी। आप देख नहीं पाओगे, जब तक आप देखोगे तब तक आपका मुर्गा बीमार हो जाएगा, दाना छोड़ देगा, कमज़ोर हो जाएगा, खड़ा खड़ा सोने लगेगा। आपको उस टाइम पे क्या करना है, जैसे ही आपको लगे कि मुर्गा आवाज़ पकड़ रहा है और पानी कम कर गया या पंजा पीछे करके मर रहा है, तो साथ में आपको सिरका चलाना। रात में, दिन में 2 टाइम या 1 टाइम गर्म पानी में मिला के आपने मेंटोफिन देनी है। ये मेंथोइल होती है, पेपरमेंट का साल्ट होता है इसमें। ये आपके बर्ड की जो श्वसन प्रणाली है उसको ठीक करेगा भाई। बिल्कुल आवाज़ में आराम मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। आपका बर्ड स्वस्थ रहेगा, दाना पानी अच्छा लेता रहेगा और आपको कैजुअलिटी नहीं होगी, आपने ग्रोथ अच्छी रहेगी, एफसीआर नहीं भागेगी। छोटे बच्चे में ही संभाल के चलोगे तो बढ़िया रहेगा, नहीं तो 10-12 दिन का होगा, कैजुअलिटी बढ़ने लगेगी, आपका लॉस जो है ज़्यादा हो जाएगा, प्रॉफिट आएगा नहीं, फिर आप सोचेंगे क्या हो गया ये। इसलिए आप शुरू से ही ध्यान रखें, 5-6 दिन पे अगर आपको हल्का सा भी साउंड लग रहा है तो आप मेंटोफिन वगैरह दो, जो मेंथोइल होती है, मेंटोफिन हो गया, पुलमोनेक्स हो गया, ये दीजिए। इससे क्या है कि आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। 10-12-15 दिन जब तक आपकी प्री स्टार्टर चलती है तब तक कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इसलिए क्या है कि बर्ड के जो ऑर्गन होते हैं उनके लिए होती है ख़ास ये प्री स्टार्टर। और उस टाइम अगर बर्ड बीमार हो गया ना, तो प्री स्टार्टर में जो मेडिसिन वगैरह होती है, जो फार्मूला होता है, वो अच्छे से काम नहीं करता। इससे क्या है कि बर्ड में ग्रेडिंग हो जाती है, फिर एफसीआर चली जाती है और वेट गेन कम रहता है। इसलिए ध्यान रखें और लॉस से बचें। धन्यवाद भाई।